तो हेलो गाइस, आज है मेरी वीडियो का डे 46। तो देखो भाई कैसी बनाई है हमने। ये जो शख्स रिक्शे में लेटा है, ना तो ये लाचार है ना ही ये मजबूर है। ये शख्स मुगलों के खानदान से है। बहुत दिनों से इन्होंने बटर चिकन और मटन मंदी नहीं खाया है। इनका बहुत दिल चाह रहा है। इनकी 1000, 2000, 5000 से मदद कीजिए। आपका कोई एहसान नहीं होगा और ना ही कोई सवाब मिलेगा। धन्यवाद। डिंग डिंग।